Hello बच्चों, welcome to the class. Hope you all are well and watching the video classes properly. तो बच्चों, पिछले क्लास में हम लोगों ने यू वॉवेल यू साउंड वर्ड के बारे में जाना था कि ये टू साउंड प्रोड्यूस करता है, शॉर्ट साउंड और लॉन्ग साउंड। तो आज हम लोग फोनिक ड्रिल करेंगे। इसमें हम लोग पढ़ेंगे शॉर्ट एंड लॉन्ग आई साउंड्स वर्ड के बारे में। तो आप पेज बुक पे 25 ओपन करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले हम शॉर्ट साउंड्स के बारे में जानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे BID, मेरे साथ आप भी बोलेंगे BID, BID हो गया बिड। आई किसका वर्ड निकालता है? ई का, तो इड, ID इड। बी लग गया आगे तो हो गया बिड। यहाँ पे आप देख सकते हो लोग बीट कर रहे हैं। यहाँ पे ये जो पिक्चर है लोग क्या कर रहे हैं? बीट कर रहे हैं। नेक्स्ट है LID यानी ईट। एल लग गया आगे तो हो गया लीड। लीड यानी कि ये जो ढक्कन है आप यहाँ पे देख सकते हो लीड, इसको हम लीड बोलते हैं। नेक्स्ट है RID रीड। नेक्स्ट है DID इट, डिड। ठीक है। नेक्स्ट ड्रॉ में देखेंगे आप IT यानी इट, IT इट, और IT के आगे बी लग गया है तो हो गया बिट। फिर है FIT फिट, फ इट फिट। HIT हिट। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो बॉय बॉल को हिट किया। नेक्स्ट है KIT किट। आगे आप देखेंगे BIN इन, तो ब इन बिन। DIN DIN इन डिन। FIN फिन, यहाँ पे ये देख सकते हो आप इमेज फिन का। WIN विन। नेक्स्ट रो में आएंगे IP इप, तो IP के आगे D लग गया यानी ड इप डिप। HIP H ह IP इप हिप। आगे LIP लिप, LIP लिप। ZIP जिप। तो यहाँ पे आप इस तरह से वर्ड्स हमने पढ़े, ये शॉर्ट साउंड प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे इमेज देख सकते हो, फर्स्ट बीट का है, सेकंड लीड का। ये यहाँ पे बॉय जो है वो हिट कर रहा है, ये बिन है, ये फिन है, और ये लिप है, ये अपने टिप कर रहा है। आगे है लॉन्ग साउंड्स। आगे जो वर्ड है वो है लॉन्ग साउंड वर्ड। ये यहाँ पे आप इसमें आप एक से ज़्यादा वॉवेल देखने को हमें मिलेगा। तो यहाँ पे HIDE, और यहाँ से जो साउंड निकलेगा वो आई का निकलेगा। ठीक है, जैसे HITE हाइट। ठीक है, HID हिट होता है, यहाँ पे ई का आवाज़ आता है, लेकिन ई लग गया है तो यहाँ पे आवाज़ जो है आई का आएगा, तो हाइट। नेक्स्ट है RIDE राइट। TIDE टाइप। WIDE वाइड। हाइट राइट टाइप वाइड। नेक्स्ट रो में आएंगे LINE, इसको हम पढ़ेंगे लाइन। DINE डाइन। WINE वाइन। MINE माइन। लाइन डाइन वाइन माइन। ओके, नेक्स्ट रो में आइए BIKE बाइक। यहाँ पे आप इमेज देख सकते हैं बाइक का। LIKE लाइक। NIKE नाइक। HIKE हाइक। बाइक लाइक नाइक हाइक। नेक्स्ट रो में आएंगे FLIGHT फ्लाइट। क्या है ये? फ्लाइट। LIGHT लाइट। नेक्स्ट है NIGHT
टी नाइट। नेक्स्ट है MIGHT माइट। फ्लाइट, लाइट, नाइट, माइट। तो इस तरह से आज के क्लास में हम लोगों ने आई शॉर्ट साउंड वर्ड एंड लॉन्ग साउंड वर्ड के बारे में जाना और पढ़ा। तो आप इस पेज को केयरफुली पढ़ेंगे, इन सभी वर्ड्स को आप अच्छे से पढ़ेंगे और नोटबुक में राइट करके व्हाट्सएप पे सेंड करेंगे। थैंक यू।